देखो ये बच्चा भाई रो रहा है। देखो के देखो भाई, पूछते हैं इससे क्या हो गया। अरे अरे क्यों रो रहे हो भाई? जीप टूट गई, जो टूट गई, जो टूट गई, जीप टूट गई। अरे ये जीप, अच्छा ये जीप अब बोन तो मेरे टूट गई। अरे ये तो तुम्हारा सब कबाड़ पड़ा है बिल्कुल। बना दो। अरे तो बना दें इन्हें हम। चलो ठीक है भाई, हम इनको तुम्हारा बना देते हैं। हटो हटो, लाओ मैं बना दूँ। हटो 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 हटो। देखो तुम्हारा टूट गया है, इसको हम बना देते हैं ऐसे। वाह देखो, ये देखो कितना अच्छा बन गया है भाई। इसी बात पे हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लो। लाओ मैं लगा देता हूँ। देखो मैं इसको बना दे रहा हूँ बिल्कुल ही। लाओ चलो बनवा देता। ये देखो भाई बना रहे हैं मिस्त्री साहब। अरे तुम ही बना लेते यार, तुम मुझे क्यों बुलाते? ये देखो ऐसे बनता है। ये बन गया बिल्कुल फिट, बन गया। अब इसका जोड़ देखो, शायद ये है। इसे भी हम जोड़ लेते हैं। देखो इसे भी जोड़ लें हैं। चलो देखो भाई, इसे भी जोड़ लेते हैं। देखो देखो इसे भी जोड़ लिया इधर। तुम भी जुड़वाओ भाई सारे के सारे। चलो भाई जल्द से जल्द बना देते हैं। ये लो तुम्हारी जेसीबी बनकर तैयार हो गई है। अब जीप मेरी तैयार हो गई। ये देखो, ये देखो तुम्हारी जेसीबी बिल्कुल तैयार कर दी है। तैयार हो गई। चलो ठीक है, लाओ तुम्हारा ट्रैक्टर ट्रॉली बना देते हैं। ट्रैक्टर ट्रॉली बनाए क्यों? देखो भाई इनका ट्रैक्टर ट्रॉली बना रहे हैं भाई हम। ये देखो, ये तो ट्रैक्टर फिट कर दिया है, ये भी बना दिया है। भाई हम तुम्हारा ट्रैक्टर ट्रॉली बना रहे हैं, कुछ मदद करोगे? कुछ पैसों की मदद करोगे? चलो ये तो तुम्हारा बना दिया मैंने, अब हम इसको तुम्हारे बना दे रहे हैं। तुम्हारे ट्रैक्टर में छतरी भी लगा दी। पकड़ो इसको, छतरी भी लगा दें। पकड़ो, ये देखो छतरी भी लग गई भैया। और ये देखो, ये रहा। इसे पकड़ो भाई, ये छतरी लगवाओ पहले, क्योंकि अकेले तो लग नहीं सकती। ये देखो ये छतरी भी लग गई तुम्हारी। और लाओ तुम्हारा चक्का भी फिट कर लो भाई। ये किसने तोड़ दिया था तुम्हारा? अच्छा लौंडे ने तोड़ दिया था। चलो ठीक है। ठीक है, लाओ ट्रॉली भी फिट कर दे रहे हैं। अरे ये तो तुम्हारा किसी ने तोड़ ही दिया है बिल्कुल। जो लगाया में तोड़ेगा। अच्छा ये तुमने तोड़ दिया था? नहीं, लौंडे ने तोड़ दिया। ये देखो ट्रॉली भी भाई फिट कर दे रहे हैं। लो फिट कर दी। देखो भाई
ये वही ट्रैक्टर ट्रॉली है जो बिल्कुल अभी बेकार पड़ा था, और ये जीप रही, और ये रहा JCB। भाई अब तो वीडियो को देख चुके हो, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लो, वीडियो को लाइक कर दो, अपने दोस्तों के पास शेयर कर दो।